हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक वर्ड को डिकोड करेंगे। र ए आई न, रायन नो। इस वर्ड को आज हम डिकोड करेंगे। व्हेन ए एंड आई वॉक टुगेदर तो वो साउंड क्रिएट करते हैं ए का। व्हेन ए एंड आई साथ में आता है तो आई का साउंड नहीं आता है, वो ए का साउंड क्रिएट करते हैं। जैसे र ए न, प ए न, ए का साउंड सुनने में आता है। एंड एक और सीक्रेट मैं आज आपको बताती हूँ, ए एंड का आई कभी भी वर्ड के एंड में नहीं आता है। ए एंड आई कभी भी वर्ड के एंड में नहीं आता है। अगर वर्ड के एंड में हमें ए का साउंड सुनाई दे रहा है तो इट्स ए वाई। ये ए का साउंड क्रिएट करते हैं वर्ड के एंड में। जैसे प ल ए, ट ए। अगर वर्ड के एंड में ए का साउंड आता है तो इट्स ए वाई, नॉट ए आई। ए आई हमेशा वर्ड के सेंटर में ही आएगा, लाइक पेन, रेन। और आई का अपना कोई साउंड नहीं आएगा। अगर वर्ड के एंड में आपको ए का साउंड सुनाई देता है तो इट्स ए वाई, नॉट ए आई। थैंक यू।